चलो झुटकी तुम यहाँ बैठ जाओ। हाँ पापा बैठ जाती हूँ। अब किसका फोन आ गया? अरे पापा तुम्हारे पैसे गिर गए। चलो मैं ही उठा देती हूँ। अरे पापा तो चले गए हो पापा, अरे मुझे तो लेके जाओ। मैं तो तुम्हारे पैसे उठाने के लिए उतर गई थी, तुम तो मुझे ही छोड़ के जेल ले गए। अरे जान दो कोई ना, 1000 रुपये तो मिल गए। चलो इससे ऐश करती हूँ। दोस्तों तुम वीडियो को लाइक कर दो। अरे पापा ये क्या कर दिया, मुझे फंसा दिया गाड़ी में। अरे पापा कहाँ जा रहे हो? पापा तो फोन पे बिजी है, मैं तो गाड़ी में फंस गई। अरे पापा जल्दी आओ। अरे बेटा क्या हुआ क्या हुआ? अरे पापा मैं तो फंस गया। अरे सॉरी बेटा सॉरी, छोड़ो मुझे जान दो। अरे सॉरी बेटा मुझसे गलती हो गई, छोड़ो मुझे।